आज 14 साल हो गए लगभग। एनवी लाइफ की शुरुआत एक टर्मिनल एंड आईसीयू केस से हुई थी। जो लोग साथ में जुड़े रहे हैं वो जानते हैं कि आई वॉज थ्रोन ऑन दिस पाथ, आई डिड नॉट चूज दिस पाथ। तो शुरू के जो कई सारे केसेस जहां डॉक्टर्स भी जवाब दे चुके थे, जब वो रिवर्स हो गए तो मुझे भी ये नहीं पता था कि ये कैसे हो रहा है। और किताब में मैंने लिखा भी है कि आई वॉज वेरी रिपल्सिव टू द आइडिया कि ये मेरे माध्यम से कुछ हो रहा है। वहां से निकले तो क्रॉनिक केसेस ऑफ डिजीज एंड डिसऑर्डर हैंडल किए। और आप लोग जो शुरू से इस जर्नी को ट्रैक करते रहे हैं या किताब पढ़ी है या लेक्चर्स देखे हैं, आप जानते हैं कि किस तरह से 14 साल में ये बात बिल्कुल नॉन नेगोशिएबल थी कि क्योर इज विद इन यू। मतलब यू शुड लर्न हाउ टू क्योर योर सेल्फ, you should learn how to help others cure others. And it's about me or my team not being important for you, because then it is not scalable. And we have succeeded in a big way. किताब लिखी, कोर्सवेयर बनाए, और अब इसको और भी सिंपल करने के लिए वेब सीरीज और फिल्म बना रहे हैं। पिछले कुछ दिनों से जब से हम अचानक फिर से काफ़ी सारे केसेस हमारे सामने आने लगे हेल्प मांगने के लिए कि डेंगू हो गया है, नोज ब्लीड हो रही है, वेंटिलेटर पर है, क्रॉनिक कैंसर है, आईसीयू में हैं, किसी के पिता हैं, किसी के ससुर हैं, किसी के रिश्तेदार हैं, किसी के दोस्त हैं। तो फिर हम लोगों ने ये निर्णय लिया कि ये पूरा का पूरा ज्ञान जो हम इस एक क्षेत्र में सब चीज़ का लेक्चर बना दिया, सब चीज़ में मदद कर दिया, आप सब सीख ही गए कि डायबिटीज़ हो या कैंसर हो, कैसे खुद किताब पढ़ करके या लेक्चर से क्योर करना है। और जो एक्सटर्नल सपोर्ट चाहिए उसके लिए फैकल्टी रही है। पिछले 6 महीने 9 महीने से हम लोग सब कुछ बंद किए हुए हैं, क्योंकि हम लोग आपके लिए वेब सीरीज़ बना रहे हैं जो अगले महीने या 1.5 महीने में आपके पास आ जाएगी। तो ये वीडियो जो है, ये वीडियो इसलिए बनाना पड़ रहा है क्योंकि पिछले 7 दिन 8 दिन से हमें ये आप लोगों ने, जिन लोगों ने कांटेक्ट किया अपनी इमरजेंसी में, उन लोगों ने ये याद दिलाया कि ये ज्ञान तो हमने अपने पास रख लिया, आपको दिया ही नहीं। तो इस वीडियो में मैं ये कवर करना चाहता हूँ कि पिछले लगभग 10 साल से, जब से we stopped handling any emergency cases, or rather I'll say more so from the time I wrote the book, that is 2017 when the book was published. उसके पब्लिश होने के बाद किस तरह से हम आईसीयू केसेस को हैंडल करते रहे हैं, तो आप सरप्राइज हो जाएंगे कि तो ये वीडियो अगर आप चाहें तो इस टिप को लेने के बाद देखना बंद भी कर सकते हैं, क्योंकि द वे वी हैव हैंडल्ड आईसीयू केसेस आर कि जो केयर गिवर है वो घर पर बैठ करके मेडिटेशन द क्योर किताब का इमोशनल बॉडी चैप्टर पढ़ता है। पेशेंट हॉस्पिटल में है, वेंटिलेटर पर है, डॉक्टर आपको वहां घुसने भी नहीं देगा, और सिर्फ उससे ही, I'll not say all, but first of all, there's a major shift in the caregiver in ability to handle the situation just by sitting in the room and reading the chapter maybe for an hour or two. Then they also use cotton
इस वीडियो के साथ उसका वीडियो भी अटैच कर देंगे हम, वो YouTube पर पड़ा हुआ है। एंड देन व्हेन दे रीड दिस चैप्टर कॉल्ड ट्रीटमेंट सेक्शन, इसमें पूरा डिटेल में दिया हुआ है कि ऐसी इमरजेंसी सिचुएशंस में आपको क्या करना चाहिए, हाउ टू प्रिपेयर फॉर दैट। ये महत्वपूर्ण एक केयर गिवर के लिए है, क्योंकि पेशेंट तक तो आपका एक्सेस नहीं है, पेशेंट इस लायक भी नहीं है कि वो कुछ भी कर सके। तो ऐसी सिचुएशन में 2017 से ऐसे जिसने सिंसियरली किए हैं ये, they have been able to bring back their patient from hospital, and of course doctor will say कि patient को हमने revive कर दिया, which is true also, क्योंकि उनकी मेडिकल केयर में एटलीस्ट वो स्टेबल जितना रख सकते हैं वो रखा। तो आने वाले समय में, जैसा आप अब जानते हैं, मेरे को ऐसा लगता है कि ये वीडियो हमसे इसलिए बनवाया जा रहा है क्योंकि आप सभी जानते हैं कि वैक्सीनेशन के बाद किस तरह से कार्डियक अरेस्ट, इनफर्टिलिटी और बहुत सारे साइड इफेक्ट आने लगे हैं। जेंट्स में जनरली कार्डियक अरेस्ट आ रहा है, और लेडीज़ में या तो पीरियड्स मिस हो रहे हैं, या हैवी ब्लीडिंग है, या इनफर्टिलिटी के केसेस हैं। दीज आर द 2 सिम्टम्स विच वी आर सीइंग, एंड मैं तो पर्सनली काफ़ी नुकसान अपने दोस्तों में झेल चुका हूँ। आई होप कि आप लोगों के साथ आपके इकोसिस्टम में कहीं ऐसा ना हुआ हो, बट ऐसा प्रतीत होता है कि आने वाले समय में ये सिचुएशन थोड़ी बिगड़ने ही वाली है। तो ये वीडियो उसमें भी हेल्प करेगा आपको। उसके अलावा जो हम फिल्म बना रहे हैं, वेब सीरीज, वो अगर वो 1-1.5 महीना रुक जाइए, उसके बाद घर में कोई भी क्रॉनिक पेशेंट हो वो दिखा दीजिए, बस उसी से निपट जाए। तो इलाज तो बड़ा सिंपल है, मैंने दे ही दिया, बट ये इलाज आप तभी कर पाएंगे जब आप इसके बारे में थोड़ा सा समझ लें। तो होता क्या है, ये मैंने कुछ पॉइंट्स लिखे हैं बिकॉज माई नॉलेज वॉज रस्टेड एंड आई कंसल्टेड द टीम कि हम लोग कैसे कैसे करते रहे। तो आई हैव दिस बुक इन फ्रंट ऑफ मी वेयर आई हैव मेड नोट्स, सो आई विल गो थ्रू साइंस ऑफ इट वन बाय वन, एंड दिस इज ऑल्सो ए चेकलिस्ट। इस चेकलिस्ट के माध्यम से आप देख सकते हैं कि वेदर यू आर इन ए पोजिशन internally, it means internally, not the amount of resources you have, not the amount of willpower and desire you have to do anything for your patient. Incidentally, they are meaningless beyond a point in reviving a patient. So they are necessary, your resources, your desire to revive the patient, but it is not sufficient. And this is where you need to do this. It's free of cost. You're not dependent on anyone. You are doing much more time and space consumption for your patient in any case, but this helps you become far, far more effective and empowered if you do that. So there are few rules for that, principles for that, on which it is based. Everything is vibrating. Nothing is fixed. So to assume that now that he is on ventilator and case is very terminal and there's no chance of reviving, the first assumption, this assumption has to go. So you all know कि किस तरह से आप कहते हैं, हे भगवान किसी तरह एक कोई मिराकल कर दे और ये वापस आ जाए। तो ये मिराकल आप कर सकते हैं सिर्फ एक टर्मिनल केस में और एक नॉन सीरियस केस में। फर्क इतना है, आप मोटे मोटे तौर पर समझिए कि टर्मिनल केस में जैसे कर्जा जो है वो 1 करोड़ रुपए का है, तो आपको 1 करोड़ रुपया का एनर्जी इकट्ठा करके डालना है और एकदम से नहीं डालना है। आपको सिर्फ एक प्रॉमिस करना है, एक एश्योरेंस दिखानी है, एक होप देनी है कि मैं प्रोसेस शुरू कर रहा हूँ। और एक नॉन टर्मिनल केस में आपके ऊपर कर्जा शायद 1,000 रुपए का है। तो इस लेवल का डिफरेंस है,
बट टू एज्यूम दैट कि पेशेंट का अब कुछ नहीं हो सकता, भगवान तू मिरेकल कर, तो यस भगवान कर देते हैं, बट आप उसके चैनल हैं, आपके माध्यम से होगा वो। और यदि आप खुद भी सिंक कर रहे हैं पेशेंट को देख करके, तो वो 1 करोड़ का कर्जा जो है उसमें कुछ और ऐड हो जाएगा। तो सबसे पहले एक केयर गिवर की एनर्जी को एक सोर्स बनना पड़ेगा जहां से एनर्जी को चैनलाइज किया जा सके पेशेंट पर। तो सबसे पहले आपको यह अपनी एजम्पशन चेक करनी होगी। दूसरा जो सबसे बड़ी समस्या आपको आएगी, I mean, this is like a war, and you have to be like an army. Never kill the patient before the patient has died. What does it mean? आप इतने हताश हो जाते हैं कि आपके अंदर के जो भाव हैं वो ये आने लगते हैं कि अब तो ये गया, ये तो अब कुछ हो नहीं सकता, और ये तो आपने वो बंदा वहां पर लड़ रहा है, वो तो नहीं जा रहा है। अगर उसे जाना होता तो 1000 तरीके थे जाने के, इस तरह स्ट्रगल करके क्यों जाना था? तो जब वो स्ट्रगल कर रहा है तो आप क्यों नहीं कर सकते? टिल दैट पर्सन डज नॉट गिव अप, टिल द टाइम पेशेंट डज नॉट गिव अप, यू शुड नॉट गिव अप। अब गिव अप में 2-3 तरह की बहादुरी आप लोग दिखाने की चेष्टा करते हैं, वो काम नहीं करती है। मैंने बार बार 14 साल में लोगों के मुंह से ये सुना है कि मुझे पूरा विश्वास है कि मेरे पिताजी वापस आ जाएंगे आईसीयू से। इस विश्वास की कोई बुनियाद नहीं है और इस विश्वास की आवश्यकता भी नहीं है। यह आपका अहंकार बोल रहा है कि आप बड़े अच्छे इंसान हैं और आपके साथ ऐसा गलत नहीं हो सकता। तो ऐसी धारणाएं बनाना उस वक्त मत रखें, बाद में कर लीजिएगा। इस वक्त आपको एक योद्धा की तरह से तैयार होना है। तो एक योद्धा की तरह से अपने इमोशंस को चेक करें। एक तो होपलेसनेस ना हो, दूसरा आप गिव अप ना करें। और ये आपको रोकना नहीं है, आपको सिर्फ अवेयर होना कि क्या है आपके साथ ऐसा हो रहा है या नहीं हो रहा है। क्योंकि इसके साथ जो कॉटन का वीडियो है और जो चैप्टर आपको बताया है वो आपसे ये खुद करवा लेगा। द मोमेंट यू स्टार्ट टू पुट ए लिड ऑन दिस कि ओह आई एम नॉट सपोज टू फील दिस वे बिकॉज नवीन हैज सेड दैट, तो वो तो अंदर तो वाइब्रेशन चल रहे हैं, वो तो पेशेंट तक पहुंच रहे हैं। सो यू जस्ट बिकम अवेयर एंड ब्रीथ व्हाटएवर यू आर फीलिंग। योर अवेयरनेस विल लीड फॉर ट्रांसफॉर्मेशन, not a decision or a willpower which will help you here. So never kill a patient before he's dead. अब एक आपको मैं बड़ी अच्छी बात बताता हूं। मतलब आपको बहुत सुकून मिलना चाहिए, और इसको मैंने खुद मतलब 14 साल में कई बार अनुभव किया है। और कई जगह पर मुझे अपने घर और रिश्तेदारों में, दोस्तों में आईसीयू में जाना पड़ा। और ऑफ कोर्स पेशेंट रिवाइव हुए जब मैं गया। तो पेशेंट इज लिसनिंग। अगर आपको लग रहा हो कि आप किताब पढ़ रहे हैं अपने रूम में बैठ कर पेशेंट को सुनाई नहीं दे रहा है, तो पेशेंट को सब सुनाई दे रहा है। और मजे की बात क्या है कि नॉन वर्बल कम्युनिकेशन इन दिस टाइम, एंड आई नो लॉट ऑफ यू, नॉट लॉट बट फ्यू ऑफ यू हु हैव गॉन थ्रू सच ए सिचुएशन वुड नो कि जब आप हॉस्पिटल में जाते हैं अपने पेशेंट से मिलने के लिए, तो उसके बॉडी लैंग्वेज से, जेस्चर से यू कैन फिगर आउट कि पेशेंट ने आपकी बात को सुन लिया है। जिस वक्त आपको इस बात का यकीन हो जाता है कि आपका पेशेंट सुन रहा है, क्योंकि वहां पर माइक्रो फ्रीक्वेंसी में कम्युनिकेशन हो रहा है। और उसके लिए वी हैव स्पोकन मैनी टाइम्स कि वी ऑल आर कनेक्टेड, कम्युनिकेशन हर वक्त हो रहा है। तो ये बड़ी अच्छी बात है। ये दिस गिव्स यू होप दैट योर पेशेंट इज लिसनिंग, बट पेशेंट इज लिसनिंग नॉट the frequency range in which you are communicating. For example, your desire that he should come back, your ambition that he should come back, your regret that you could not do this for him. No, he is not listening to any one of these. These are a very low, a very high frequency कह लीजिए, not high in the sense they are more powerful, but a subtle frequency range में
इस तरह का कम्युनिकेशन नहीं बैठ रहा है, सोल के लेवल का कम्युनिकेशन है। और वो भाषा जो है, जो आत्मा को समझ में आती है, वो आत्मा की आवाज को जागृत करने की भाषा इस किताब में लिखी हुई है। और इस किताब के अलावा कहीं किसी ग्रंथ में जहां भी आपका विश्वास हो, वो लिखा हुआ हो, वो पढ़ लीजिए। इस वक्त संबंध आपके भावनाओं से नहीं है कि आपका पेशेंट आपकी भावनाओं को समझे। इस वक्त प्रश्न यह है कि क्या हम उसके भीतर जिंदगी जीने की भावना जागृत करवा सकते हैं। आपके लिए नहीं, क्योंकि आपको उसकी जरूरत है, नहीं क्योंकि उस व्यक्ति को जरूरत है कुछ अपने और कर्म बंधन को क्लियर करके तब जाए सब। अचानक जो आईसीयू में पहुंच गए, वो एक अनप्लान्ड एक्टिविटी कह सकते हैं आप, हालांकि कुछ भी अनप्लान्ड नहीं होता है एट ए कॉस्मिक लेवल। बट तो ये बहुत जरूरी है कि जब आप एक अपने ही सगे की मदद करना चाहते हैं, तो अपने स्वार्थ को, अपनी भावनाओं को थोड़ा सा पीछे रखें और यू शुड वर्क whatever help you can give. You should give only in terms of how much you believe that the person deserves a life. Not for you, but for himself. तो ये निस्वार्थ भाव की सेवा कम्युनिकेट हो रही है, यदि आप करना चाहें तो। उसके बाद चौथा है, ये मैंने खुद भी एक्सपीरियंस किया है, आपके अंदर एक होपलेसनेस आ जाती है। और होपलेसनेस मतलब एक तो एनवायरनमेंट जो है ना पूरा हॉस्पिटल का, वो अगर आप 10 रुपए की एनर्जी लेकर के जाते हो तो 5 रुपए की बच जाती है। अगर आप इफ यू गो इनटू द हिस्ट्री ऑफ हॉस्पिटल्स, की हॉस्पिटल्स का निर्माण क्यों किया गया था, ये तो ये उनके लिए था कि जहाँ कोई उम्मीद नहीं है और पहले वहाँ पर जा करके आप मतलब रिकवर करते रहिए। कोई दवा वगैरह तो तब पहले होती नहीं थी, इक्विपमेंट होते नहीं थे, डायग्नोसिस होते नहीं थे। मैं हिंदुस्तान की बात नहीं कर रहा हूँ, आयुर्वेद था हमारे पास, और लेकिन वेस्ट में शायद इस प्रकार से रहा। तो वहाँ एक तो सबसे बड़ी दिक्कत है कि होपलेसनेस आपको और बढ़ जाती है और वहाँ पर आपको सेल्फ पिटी आने लगती है। अब सेल्फ पिटी का महत्व समझिए यहाँ कितना डैमेजिंग है। ये डैमेजिंग इसलिए है कि बहुत लोगों को उस नुकसान में कि अच्छा भी होने वाला है, बड़ा आनंद आने लगता है कि मेरे साथ ऐसा हो गया। अब ये आनंद नहीं है, आप अपने आप को बेचारा लाचार मानते हुए ये मान रहे कि ये पेशेंट मेरा जाने वाला है और अब मेरे साथ ऐसा होगा, देखो मेरे साथ तो भगवान कभी। तो ये भगवानबाजी, सेल्फ पीटी दूर रखिए। आप योद्धा हैं, यहाँ पर लड़ाई हो रही है, यहाँ पर अपने कॉन्शियसनेस को क्लीन रखना है, क्योंकि आप मीडियम हैं एनर्जी ट्रांसमिट करने के लिए, और एनर्जी का सिर्फ एक ही मंत्र है, होप देना। नेक्स्ट, जैसे मैं आपको एक उदाहरण के साथ बताता हूँ, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात कि कैसे आप इसको एक्सपीडाइट कर सकते हैं पूरे प्रोसेस को। अभी जो लास्ट वीक में हमने डेंगू का केस किया था, और डेंगू के बारे में मैं बता दूं कि डेंगू सबसे सिंपल है। डेंगू का केस 48 घंटे में रिवाइव हो जाता है, डॉक्टर के हिसाब से कुछ भी रहे। ये कंसिस्टेंट ट्रैक रिकॉर्ड है। अगर कभी डेंगू हो जाए किसी को तो 48 घंटे के अंदर आप पेशेंट को रिवाइव कर सकते हैं, सिर्फ उसको ये इमोशनल बॉडी चैप्टर। और सबसे महत्वपूर्ण, जब बंदे को डेंगू शुरू हुआ उससे 1 हफ्ते पहले तक का, 1.5 हफ्ते पहले तक का एक समय में कोई एक ऐसी इवेंट उसकी बता दें जिसमें उसको होपलेसनेस का एक्सपीरियंस हुआ। जैसे ही वो उस इवेंट की अवेयरनेस में आकर के ब्रीथ करेगा बंदा, क्योंकि डेंगू में बंदे से आप बात भी कर सकते हैं, मतलब इट्स पॉसिबल। तो यू विल फाइंड कि 48 to 72 आवर्स पेशेंट इज रिवाइविंग इटसेल्फ। Same case with any chronic case, same case with any terminal case. If you can figure out, which is possible if you are a family member, कि what was the event which gave hopelessness. जैसे एक उदाहरण के तौर पर
hopelessness can be in old age, that I don't want to live, there's no event. So if you have the possibility to ask such questions and such a thought has gone into the patient without being aware, तो अवेयरनेस में आते ही उसका इम्पैक्ट खत्म हो जाता है और पेशेंट रिवाइव करने लगता है. तो एक ये सेल्फ पिटी, एक ये डिसीजन लेना कि आई एम कॉन्फिडेंट कि रिवाइव हो जाएंगे, और एक हताश हो जाना कि अब तो कुछ नहीं हो सकता. ये 3-4 चीज़ें जो हैं, बिकम अवेयर इफ़ यू आर फीलिंग दैट. जैसे ही आप इमोशनल बॉडी पढ़ने लगेंगे, यू विल बिगिन टू गेट अलाइंड. और रिपोर्ट्स अब तक की ये हैं 2017 से अब तक जितने भी केसेस में हमने मदद करी है. सुबह बताते हैं कि ऐसा कर लीजिए, शाम तक वो बता देते हैं कि पेशेंट में क्वांटम डिफरेंस है पॉजिटिव. सो ये है. अब आता है नेक्स्ट रूल विच इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट वन. तो सेक्शन 4 किताब का जो है, ट्रीटमेंट वर्सेस हीलिंग वर्सेस क्योर, ये सबसे महत्वपूर्ण है. इसे पढ़ते ही आपको इस पूरे एनर्जी फील्ड का जो मैं बात कर रहा हूं, इसका आभास होने लगेगा, क्योंकि इसमें मैंने सारे एक्सपीरियंसेस भी शेयर किए हैं और उसमें यह भी बताया कि किस तरह से प्रिपेयर करना है, और उसमें मैंने 10 क्वांटम लॉज भी बनाए हैं. तो यहां पर एक नियम बनता है, प्रॉब्लम विद द प्रॉब्लम इज दैट इट डज नॉट अलाउ यू टू स्टे विद द प्रॉब्लम. अब मैं आपको एक ऐसी टिप देता हूं जो सिर्फ एक आईसीयू और इसमें ही नहीं, आप अपने बिजनेस में भी यूज कर सकते हैं, आप अपने घर में भी यूज कर सकते हैं. किसी भी क्रिटिकल सिचुएशन में ये टिप आप, अगर आप, टिप तो नहीं कहूँगा, ये प्रोसेस ही है एक्चुअली पूरा, ये अगर आप कर लें तो देयर इज नो वे यू विल फेल, नो वे. सो अब आप, मैं रिपीट करता हूं, प्रॉब्लम विद द प्रॉब्लम इज दैट इट डज नॉट अलाउ यू टू स्टे विद द प्रॉब्लम. दैट मीन्स, what is the problem? For example, here problem is that my relative or my family member is in ICU. Only this much is a problem. इसकी वजह से मुझे, इसके जाने के बाद मुझे कितनी तकलीफ होगी, ये प्रॉब्लम नहीं है इस वक्त. खर्चा होगा, अरेंजमेंट कैसे करूं सारे, ये प्रॉब्लम नहीं है. वो बचेंगे नहीं बचेंगे, ये प्रॉब्लम नहीं है. और आप देखेंगे कि आपका ध्यान, आपकी ब्रेथ प्रॉब्लम के अलावा इन सब चक्रों में फंसी हुई है, तो एनर्जी तो फिर इधर चैनलाइज हो रही है. तो प्रॉब्लम विद द प्रॉब्लम इज इट डज नॉट अलाउ यू टू स्टे विद द प्रॉब्लम. इस बात को आप कैसे समझेंगे? मैं जनरली ऐसी बातों के एग्जाम्पल जो है फिर आप अपने बेटे के ऊपर डाल करके बोलता हूँ, जो फुटबॉलर है. अब वो गोल मारने का सिनेरियो नहीं है, तो प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये मुझे गोल मारना है, ये थोड़ी है प्रॉब्लम कि सिनेरियो नहीं बन रहा है, या गोल पोस्ट थोड़ा हिल गया है, या वो मुझसे टैकल कर रहा है, या मेरे पैर में हल्की सी चोट लगी हुई है. नन ऑफ दिस इज अ प्रॉब्लम. इफ यू स्टे विद दिस वन थॉट दैट आई हैव टू स्कोर, एंड इन योर केस व्हाट इज दैट व्हिच यू हैव टू से? आई हैव अ प्रॉब्लम. My relative, my family member is in ICU. Period. Don't allow any other emotion. If any other emotion comes, we have given a technique. Just do the breathing. Don't suppress it. अब इसको utilize कैसे करना है? So when I was in, I was not in ICU, but I was in ICU to help. And when I was in 14 years, when I used to help, शुरू में तो मैं बहुत actively पार्टिसिपेट करता था, जब शुरू की बात थी, तो कुछ ज़्यादा ही एक्टिवली कर लेता था मैं, मतलब और सब अपने ऊपर ले लेता था. तो आई ओनली यूज्ड टू आस्क वन क्वेश्चन फ्रॉम द केयर गिवर. व्हाट इज डॉक्टर सेइंग दैट इफ ही इन नेक्स्ट 6 hours if this parameter improves, he will say patient is beginning to improve. And as you know, a doctor will not say this to you unless he has a data
एवरी 6 आवर्स फॉर फ्यू टाइम्स, मतलब वो 2-3 दिन के बाद बोलेंगे, वो एकदम जल्दी से आपको एक बारी बोल करके ये नहीं कहेंगे। वो ये कहते हैं हाँ थोड़ा सा पैरामीटर में फर्क है, आपको वो थोड़ा सा पैरामीटर में जो फर्क है ना 4 घंटे बाद वो पकड़ना है। डॉक्टर अपना अच्छा काम कर रहा है, नॉट टू गिव यू अननेसेसरी होप, ही इज राइट, ही इज सपोज टू बी स्टैटिस्टिकल एंड गो बाय द डेटा, दैट्स हिज जॉब, बट फॉर यू एट एनर्जी लेवल दिस इज इंपॉर्टेंट, 4 घंटे में कौन सा पैरामीटर इंप्रूव हुआ है। अब वहां थोड़ा सा अगर आप थोड़े और वीडियो देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि केमिकल लेवल पर जितने भी ये आपके चेंजेस हैं, जैसे ब्लड के लेवल में इंप्रूवमेंट है तो वो लाइफ फोर्स एनर्जी बढ़ रही है फॉर एग्जांपल। तो केमिकल को इमोशनल लेवल पर रिलेट करना बहुत आसान है, आप थोड़ा सा अगर आप सिंसियर खुद ही कर लेंगे, बाकी किसी दिन इस पर भी बना देंगे। और जो पेरेंट वाला चैप्टर है और जो इमोशनल बॉडी चैप्टर है ट्रीटमेंट वाला है, और कॉटन का एक वीडियो है, दूसरा एक वीडियो है क्योर इज विद इन यू 24 मिनट का एक वीडियो है जो आपको जरूर सुन लेना चाहिए अगर आप इस तरह की किसी समस्या में हैं तो ये सारी बातें, और इसमें सबसे महत्वपूर्ण है प्रॉब्लम विद द प्रॉब्लम, एंड टू आस्क, एंड इफ यू आर डूइंग इट, आस्क डॉक्टर अगले 6 घंटे में what is that one parameter which will make you hopeful, 1 or 2 or 3, and doctor always has this answer for you, he always has this answer because he's monitoring. तो इस प्रकार से बिना हम पर डिपेंडेंट हुए ये पूरी की पूरी साइंस आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। भगवान न करे ऐसी सिचुएशन कभी आपके पास आए कि इस वीडियो को देखने की ज़रूरत हो, बट अगर ऐसा हो तो परेशान ना हो, शुरुआत करें एक किताब और एक कॉटन, बस 2 ये आपके पास शस्त्र हैं। ऑफ कोर्स उसमें समय भी चाहिए, जैसे एक केस इस प्रकार का भी था कि बंदा बोला मैं जरा ऑफिस जा रहा हूं, आप देखिए क्या हीलिंग कर सकते हैं, तो ऐसे केस में कुछ नहीं होता है। अब मैं कुछ 1-2 बातें, ये हो गया, अब मैं आपको बता दूं 1-2 बातें जो मेरे अनुभव की हैं, बट ये कोई साइंस नहीं है, मेरे पास कोई ऐसा वो नहीं है कि मैं आपको कहूं कि ये ऐसा ही होता है। 80 साल से उम्र के व्यक्ति जो आईसीयू में जाते हैं, जहां पर आपको लगेगा कि ये वापस नहीं आ पाएंगे, उम्र हो गई है, वो सबसे पहले रिवाइव होते हैं। 70 से 80 के बीच वाले ज्यादा होपलेस केसेस होते हैं। अब आप कहेंगे इसका लॉजिक क्या है, तो जो मेरी समझ में आया वो मैं बता देता हूं। वो लॉजिक ये है कि 80 के बाद यू आर केयर फ्री, यू डोंट केयर वेदर यू वांट टू लिव और यू वांट टू डाई, you are liberated, good, bad or ugly, you are consolidated fully, you want to live as long as you are able to live. But 70 से 80 में जब वो कंसोलिडेशन का प्रोसेस चल रहा होता है और जो थकान होती है जीवन जीने की वो कई बार हैवी पड़ जाती है, तो वहां थोड़ा से चांसेस कम हो जाते हैं, बट इट डजंट मीन कि वो लोग रिवाइव नहीं होते। बट ये मेरा अनुभव रहा है कि 70 से 80 वाले पर काम करो तो 7 दिन लग रहे हैं, और 80 से ऊपर वाले पर काम करो तो 3-4 दिन लग रहे हैं। इस तरह से आप फर्क समझ लीजिए। अब आपको मैं एक आखिरी बात बताता हूं कि कई बार केसेस इस प्रकार के होते हैं कि आप जानते हैं कि बचना संभव नहीं है, आप गलत नहीं, और कुछ केसेस ऐसे आप मानते हैं और चाहने लगते हैं कि इस अवस्था से तो अच्छा है ये चले जाए, क्योंकि जब आप पीड़ा में देखते हैं अपने को, अपने प्रियजन को, अपने माता पिता को, या कोई भी जो अपना सगा हो, वहां आप होपलेस नहीं है, वहां आप एक तरह से एक्सेप्ट कर चुके हैं कि गिवन द सिनेरियोज, विद ऑल माई रिसोर्सेज एंड विद प्योर हार्ट आई हैव, इट इज बेटर कि ये लोग ये अब चले जाएं, ये शरीर में तड़पन ज्यादा है। यदि ऐसा है
तो भी उनके जाने में और उनके कर्मों को हील करने में यदि आपके पास अपॉर्चुनिटी है कि आप इमोशनल बॉडी चैप्टर पढ़ें, तो जो अंदर उनकी होपलेसनेस है, जो अगले जन्म में फिर जो कार्मिक रहेगा डेड, यू कैन हेल्प द पर्सन योर लव्ड वन release that hopelessness here itself rather than the person carrying it. So कहने का भाव ये है कि परिणाम कुछ भी हो, जो मैंने आपको बताया है उसमें किसी न किसी रूप में सिग्निफिकेंटली आप चाहें तो अपने सगे की मदद कर सकते हैं। परिणाम कुछ भी हो, यह अनिवार्य नहीं कि परिणाम हमारे हिसाब से हो, बट ऐसी अवस्था में आप हेल्पलेस बैठे, उससे अच्छा है कि आप कुछ कर पाएं। करने का पूरा साइंस मैंने आपको बता दिया, और कुछ याद आएगा तो एक और एक्स्ट्रा वीडियो में बना देंगे, बट मोटे मोटे तौर पर, नॉट मोटे मोटे तौर पर, एक्चुअली दिस क्वाइट एलॉबरेट, दिस इज हाउ आई डिड इट। There's no rocket science. मतलब when it's just that somebody has to. So अगर आप कहेंगे कि मैंने कैसे ICU केसेस में किया, तो मुझे भी नहीं पता। मैं वहाँ जाकर के कोई मंत्र का उच्चारण नहीं करता था, और कुल मिला करके ज़्यादा से ज़्यादा 10-15 मिनट ही खड़ा होता था, जो मेरे अपने फैमिली और फ्रेंड्स में रहा। It's just that my attention is on the problem. If I am holding the problem, then no dark energies can enter into that. Now my क्षमता to handle to hold the problem is of course dependent on कितना आपका सत्व है, कितना आप मेडिटेशन करते हैं, और कितनी आपकी नीयत, इच्छा नहीं, कितनी नीयत आपकी प्योर है उस पेशेंट की मदद करने के लिए, उस पेशेंट के लिए, अपने लिए नहीं। इसलिए नहीं कि इससे आपका नाम होगा या आपको इस व्यक्ति का साथ बना रहेगा ना। निस्वार्थ सेवा में इफ एंड बट्स नहीं आते, और कभी भी वो व्यर्थ नहीं जाती। कितने भी आप स्वार्थी हो, जो मैंने बताया है, आप अपने अंदर निस्वार्थ भाव से सेवा करने का आधा 1-2 घंटे में ही इस रस का, इस भाव का क्या महत्व है और ये किस तरह से आपको ट्रांसफॉर्म करता है, इसको एक्सपीरियंस कर सकते हो। अपार्ट फ्रॉम हेल्पिंग द अदर इन दिस प्रोसेस, एटलीस्ट you would transform. So never give up. Not before patient gives up. Pranam.